आज हम लोग सीखेंगे स्प्लिट एसी आउटडोर का वायरिंग कैसे होता है। ये हो गया आपका कंप्रेसर, ये हो गया आपका फैन मोटर, ये है आपका कैपेसिटर, रनिंग कैपेसिटर। ये हो गया आर फॉर रनिंग, रनिंग का एक वायर डायरेक्ट आके कैपेसिटर का सी पॉइंट पे लगेगा। ये हो गया स्टार्टिंग लाइन, स्टार्टिंग का एक वायर डायरेक्ट आके कैपेसिटर का एच पॉइंट में लगेगा। ये देख सकते हैं एच, ये इम्पोर्टेंट है, इसमें ध्यान देने का। ये हो गया फैन, फैन का स्टार्टिंग डायरेक्ट आके कैपेसिटर का एफ पॉइंट में लगेगा। ये हो गया मोटर का रनिंग वायर, वो डायरेक्ट आके कैपेसिटर का सी पॉइंट में लगेगा। देख सकते हैं सी पॉइंट, एफ पॉइंट, एच पॉइंट। ये हो गया कॉमन, कॉमन का एक वायर डायरेक्ट आएगा, डायरेक्ट आके आपका न्यूट्रल का कनेक्टर पे लगेगा। ये हो गया फैन का कॉमन, ये डायरेक्ट आके आपका न्यूट्रल का कनेक्टर पे लगेगा। ये हो गया सी पॉइंट से एक वायर निकल के डायरेक्ट आपका फेस लाइन में लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और ज़्यादा जानकारी के लिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।